Hello children, welcome back to today's music class. Hi, I am Bhagyashri Chavan from Nagesh Karazgi Orchid School. Last week, we have learned definition about music, sound, nad and swar. Also, we learned a melodious song, Subah Savere Lekar Tera Naam Prabhu and also Swaravali. Now, I am going to give you more information about swar. Also saptak. Now let's start today's class as usual with prayer. Sit straight, close your eyes, join your hands, bow your head down, start with prayer. Vakra Tunda Mahakaya and also Gurura Brahma Gurura Vishnu. Ready? वक्रतुंड महाकाय सूर्यकोटि समप्रभ निर्विघ्नं कुरु मे देव सर्वकार्येषु सर्वदा गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वरः गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरुवे नमः. Slowly open your eyes. Do palming. Swar. Swar is nothing but a musical note. Last period, you also learned swar. Swar is a Sanskrit word. That means a note in saptak. Musical sound which is sweet by itself called swar. Swar also called sur. There are 22 shrutis out of which 12 shrutis called swar. There are 12 swaras in Hindustani classical music. You already learned about 7 swaras. There are 2 types of swar, Shuddha swar and Vikrit swar. Out of 12 swara, 7 swar is Shuddha swar. There is a belief that the swar means in Hindustani classical music where there are 2 types of swar, Shuddha swar and Vikrit swar. Out of 12 swaras, 7 are called Shuddha swar. This is a belief that the 7 swaras in Hindustani classical music were conceived from the sound of nature. The 7 swaras, as we all knows, they are Sa, Re, Ga, Ma, Pa, Dha, Ni. Second, Vikrit swar. Those swar who is upper or lower from its place. It has also 2 types. Flat or soft swar means common swar. These are Re, Ga, Dha, Ni. Second, sharp swar. Sharp swar means tivra swar. In 12 swaras, only 1 swar is tivra. It is ma. This is upper from its place. And rega dhani is lower from its place. So, this swara is called komal swar and ma tivra swar. There is one more aspect of division of swara by which swar are called into 2 parts. Movable swar and immovable swar. Movable swar means chala swar. Those swar whose shuddha swar as well as vikrut, soft or sharp called movable swar. Immovable swar means achala swar. Those who are not soft or not sharp always shuddha and they are sa and pa. You can understand swara more easily by this image.
पीरियड में आपने स्वर के बारे में सीखा है। स्वर जो ध्वनि स्वयं शोभायमान होती है, जो संगीत उपयोगी नाद है, उसे स्वर कहते हैं। स्वर शब्द स्व तथा र से बना हुआ है। जो स्वर स्पष्ट और मधुर हो और जिसकी आवाज गूंजदार हो, वह स्वर कहलाता है, जिसे सुनकर मनुष्यता को प्रसन्नता प्राप्त होती है। पंडित आहुबल का कहना है कि जो स्वर मनुष्य के चित्त को या सुनने वाले के चित्त को प्रसन्न करे, वही सुर स्वर कहलाता है। हमारे हिंदुस्तानी संगीत में 7 सुर माने गए हैं। ये 7 सुर संगीत का आधार है। जो आपने सीखे हैं, वो है सा रे ग म प ध नी सा। इसमें सा और प ये 2 स्वर स्थिर है, अचल है, और ये स्वर अपने स्थान से हिलते नहीं, इसलिए ये अचल है। और रे ग ध नी ये स्वर अपने स्थान से नीचा जाकर कोमल कहलाते हैं, इसलिए ये कोमल स्वर है। और म ये तीव्र स्वर है, ये स्वर अपने स्थान से ऊंचा जाकर तीव्र कहलाता है। इस तरह से कुल मिलाकर 12 स्वर हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक में है। इसमें शुद्ध स्वर, जो स्वर अपने स्थान पर स्थिर होते हैं, वो स्वर शुद्ध होते हैं। जैसे सा रे ग म प ध नी, ये 7 सुर शुद्ध स्वर कहलाते हैं। लेकिन विकृत स्वर, कोमल स्वर है रे ग ध नी, अब इसमें सा रे, ये रे शुद्ध रे है, लेकिन सा रे का साउंड चेंज हो गया, तो ये रे हो गया कोमल रे। अपने स्थान से नीचा जाकर ये रे क्या हो गया, कोमल रे हो गया। वैसे ही सा रे ग, ये ग शुद्ध ग है, लेकिन सा रे ग, ग का साउंड चेंज हो गया, ग अपने स्थान से नीचा आ गया, इसलिए ये कोमल ग हो गया। वैसे ही सा रे ग म, ये म शुद्ध म है, सा रे ग म, सा रे ग म, ये म अपने स्थान से ऊंचा हो गया, इसलिए ये तीव्र हो गया। देखो सा रे ग म शुद्ध म, सा रे ग म, ये म तीव्र, इसका साउंड चेंज हो गया। वैसे ही सा रे ग म प, सा और प ये 2 स्वर चल स्वर नहीं है, अचल स्वर है, क्योंकि ये अपने स्थान से हिलते नहीं। सा रे ग म प ध, ये ध जो है ये शुद्ध ध है, सा रे ग म प ध ध ध, ये ध कोमल ध है, ये ध अपने स्थान से नीचा जाकर कोमल ध होता है। फिर से देखो सा रे ग म प ध शुद्ध ध ध कोमल ध। सेम वैसे ही सा रे ग म प ध नी, ये नी शुद्ध नी है, नी नी, नी का साउंड चेंज हो गया, इसलिए ये नी कोमल हो गया, ये अपने स्थान से नीचा जाकर कोमल हो गया। फिर से नी नी, और अचल स्वर सा सा, फिर से सा रे ग म प ध नी सा, ये शुद्ध हो गए। अब सा रे ग म मा,
ಅಂದರೆ ಸಾರೆ ಕೋಮ ಅಂದ್ರೆ ಸಾರೆ ಗ ಶುದ್ಧ ಗ ಗ ಕೋಮಲ್ ಗ ಸಾರೆ ಗ ಮ ಶುದ್ಧ ಮ ಸಾರೆ ಗ ಮ ತೀವ್ರ ಮ ಸಾರೆ ಗ ಮ ಪ ಸ್ಥಿರ್ ಪ ಸಾರೆ ಗ ಮ ಪ ಧ ಶುದ್ಧ ಧ ಧ ಕೋಮಲ್ ಧ ಸಾರೆ ಗ ಮ ಪ ಧ ನಿ ಶುದ್ಧ ನಿ उतरते वक्त भी वही वैसे ही स्वर होंगे सानी शुद्धनी सानी कोमलनी साधा शुद्ध ध साधा कोमल ध इस तरह हिंदुस्तानी क्लासिकल म्यूजिक में 12 स्वरों की मान्यता है और इन्हीं 12 स्वरों पर हमारा पूरा संगीत आधारित है। इन्हीं में से संगीत क्रिएट होता है। जैसे आप सीखते जाओगे वैसे ही आपको पता चलेगा। नेक्स्ट इज सप्तक। सप्तक मीन्स अ सीरीज ऑफ 7 स्वराज और नोट्स। इट डिनोट्स द सेट ऑफ स्वराज लाइक सा रे ग म प ध नी सा विच कंप्राइज अ म्यूजिकल स्केल इन इंडियन क्लासिकल म्यूजिक। इन वेस्टर्न म्यूजिक सप्तक कॉल्ड ऑक्टिव। एवरी सप्तक कंटेन्स 12 स्वराज 7 शुद्ध एंड 5 विकृत। देर कैन बी मेनी सप्तक इन म्यूजिक बट प्रैक्टिकली इन म्यूजिक मैक्सिमम 3 सप्तक कैन बी यूज। इन वोकल और इंस्ट्रूमेंटल देर इज नो नीड ऑफ मोर देन 3 सप्तक। मेजोरिटी ऑफ सिंगर्स आर कैपेबल ऑफ सिंगिंग इन लेस देन 3 सप्तक। देर इज 3 टाइप्स ऑफ सप्तक। मंद्र सप्तक दैट सप्तक हुज साउंड इज डबली लोअर देन द साउंड ऑफ द नोट्स ऑफ मंद्र सप्तक। इट इज ऑल्सो नोन एज द लोअर वॉइस रजिस्टर और द लोअर सप्तक। मध्य सप्तक दैट सप्तक हुज साउंड इज ऑफ मीडियम पिच और इज डबली हायर देन द साउंड ऑफ द नोट्स ऑफ मंद्र सप्तक इज कॉल्ड मध्य सप्तक। इट इज ऑल्सो नोन एज द मिडल वॉइस रजिस्टर और द मिडल सप्तक। एंड थर्ड वन तार सप्तक दैट सप्तक हुज साउंड इज डबली हायर देन द साउंड ऑफ द नोट्स ऑफ मध्य सप्तक इज कॉल्ड तार सप्तक। इट इज ऑल्सो नोन एज द हायर वॉइस रजिस्टर और द हायर सप्तक। इट कैन ऑल्सो बी सेड दैट द सप्तक विच प्रोड्यूस द नॉर्मल वॉइस इज कॉल्ड मध्य सप्तक। The voice produced by Mandra Saptak is lower than the voice of Madhya Saptak. And Tara Saptak, the voice of Tara Saptak is doubly higher than the Madhya Saptak. Understood? Mandra Saptak are presented by a dot below them. Like this. Sa, Re, Ga, Hya. This is Mandra Saptak. मध्य सप्तक देर इज नो साइन। नो साइन। ता
चार सप्तक तार सप्तक आर रिप्रेजेंटेड बाय अ डॉट अपसाइड डाउन सा रे ग लाइक दिस अंडरस्टूड सात सुर सात शुद्ध और पांच विकृत स्वरों को मिलाकर संगीत में सप्तक बनता है सप्तक के तीन प्रकार होते हैं मंद्र सप्तक मध्य सप्तक और तार सप्तक मंद्र सप्तक ये सप्तक मध्य सप्तक से पहले सप्तक आता है पहले सप्तक में सा से शुरू होके मध्य सप्तक के सात तक का जो स्वर होते हैं उन्हें मंद्र सप्तक कहते हैं जैसे अगर मैं प्रमाण सा यहाँ इस नोट को अगर मैं प्रमाण सा मानती हूँ तो इसके नीचे की जो सुर है वो मंद्र सप्तक कहलाते हैं जैसे जितने भी नीचे सुर आएंगे वो सभी क्या है मंद्र सप्तक अब मैं प्रमाण सा से लेकर सा तक जितने भी स्वर गाऊंगी वो मध्य सप्तक होते हैं जैसे सा रे ग मा धनी सा यहाँ तक के जितने भी सुर है ये मध्य सप्तक है अब यहाँ से सा रे ग मा धनी जितने भी स्वर यहाँ से आते हैं ये है तार सप्तक मंद्र सप्तक मध्य सप्तक और तार सप्तक ये तीन सप्तक हिंदुस्तानी क्लासिकल में माने गए हैं इन्हीं सप्तक में जितने भी सिंगर्स हैं वो कैपेबल है गाने के लिए और बजाने के लिए इसीलिए तीन ही सप्तक माने गए हैं इसके बाद मंत्र सप्तक को दर्शाने के लिए इसके नीचे बिंदु दिया जाता है मध्य सप्तक को दर्शाने के लिए कोई चिन्ह नहीं है और तार सप्तक को दर्शाने के लिए उस पे स्वर के ऊपर बिंदु दिया जाता है इसके बाद लेट्स स्टार्ट स्वरावली लास्ट पीरियड में मैंने आपको स्वरावली सिखाया था वही अभी हम प्रैक्टिस करेंगे याद है स्वरावली वन मेरे पीछे आपको गाना है Baby
सा सा रे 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 ग ग ग म म म प प प ध ध ध नि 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 सा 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 अगर आप एक एक सुर ऐड करते जाएंगे तो आपको इसमें एक मैजिक मिलेगा और एक फल क्रिएट होगा जिसे आपको और अच्छा लगेगा गाने में, और इससे क्या होगा कि आपके जो सुर है वो आपके सुर पक्के हो जाएंगे और आपको कोई भी गीत गाने में आसानी से आप कोई भी गीत गा सकते हो। लास्ट वीक में मैंने आपको एक गीत सिखाया था, सुबह सवेरे लेकर तेरा नाम प्रभु। बहुत सारे बच्चों ने इसकी प्रैक्टिस की है, गाया है और मुझे भेजा है, लेकिन थोड़ा सा फर्क है उसके ट्यून में, जो ट्यून है उसके साथ गाओ। बहुत सारे बच्चों ने अच्छा गाया है, फिर एक बार मैं आपको वही गीत सिखाऊंगी उसका ट्यून समझ में आने के लिए। मेरे बाद गाना है प्रभु।
अच्छी तरह से प्रैक्टिस करो घर में और मुझे अपनी वॉइस रिकॉर्ड करके भेज दो. नेक्स्ट पीरियड में हम देखेंगे आरोह अवरोह और अलंकार. ओके, थैंक यू चिल्ड्रन.